नमस्कार दोस्तों, मैसेज फॉर ऑल आपका स्वागत करता है। इस वीडियो में हम दिखाएंगे कि घर में पाए जाने वाली सिर्फ 3 चीज़ों से सर्दी, खांसी और कफ कैसे भागता है। ये तीनों चीज़ें आपके किचन में आसानी से मिल जाएंगी। पहली है अदरक, जिंजर, दूसरी है नींबू, लेमन और तीसरी है शहद, हनी। सबसे पहले हम अदरक को बारीक कस लेंगे और कसी हुई अदरक में से उसका रस निकाल लेंगे। अब नींबू का भी रस निकाल लेंगे। शहद, नींबू का रस और अदरक का रस, इन तीनों से हम 3 प्रकार की औषधियाँ तैयार करेंगे। पहली औषधि, अगर आपको सिर्फ कफ हो तो 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद को अच्छे से मिला लें और इसे खाने के बाद पी लें तो कफ में जल्दी राहत मिलती है। दूसरी औषधि, अगर आपको सिर्फ सर्दी हो, इसके लिए हम आधे कप गर्म पानी में या गुनगुने पानी में 1 चम्मच नींबू का रस मिला लेंगे और खाने के बाद पी लें तो सर्दी जल्दी ठीक हो जाएगी। 2 औषधियाँ तैयार है, एक सिर्फ कफ के लिए और दूसरी सिर्फ सर्दी के लिए। पर अगर आपको कफ और सर्दी दोनों हैं तो हम नींबू का रस मिले गर्म पानी में 2 चीज़ें और मिला लेंगे। वो हैं 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद, और इन्हें अच्छे से मिला लें और खाना खाने के बाद पी लें तो सर्दी और कफ दोनों में फ़ायदा मिलेगा और खांसी भी ठीक होगी। हमें औषधियों को दिन में 2 से 3 बार लेना चाहिए ताकि जल्दी असर हो। शहद के मीठेपन की वजह से बच्चे भी इसे आसानी से ले लेते हैं। तो आप इस घरेलू उपचार को ज़रूर ट्राई करें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। थैंक यू।